बुद्ध कहते हैं, शरीर की हर समस्या हमें एक संदेश देती है। अगर खांसी लंबे समय से बनी हुई है तो यह संकेत हो सकता है कि शरीर को विश्राम और सही देखभाल की आवश्यकता है। बुद्ध का संदेश था कि शरीर और मन का संतुलन बनाकर ही असली स्वास्थ्य पाया जा सकता है। गहरी सांसें लें, तनाव को दूर करें और अपने शरीर के संदेश को समझें। यह बुद्ध का स्वास्थ्य का मार्ग है। ध्यान और संयम से हम अपने शरीर को ठीक कर सकते हैं।